इन पक्षियों के घोंसले देखकर आपको लगेगा कि इन्हें किसी इंसान ने बनाया है, लेकिन इन्हें बनाने के लिए इन पक्षियों के पास ना हाथ हैं, ना कोई औजार। कोई मिट्टी से घर बनाता है, कोई पेड़ के अंदर घर खोदता है और कोई हवा में लटकता हुआ घोंसला बना देता है। लेकिन नंबर 1 वाला घोंसला सबसे ज्यादा हैरान करने वाला है, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। नंबर 10, रिपब्लिकन वीवर। सबसे पहले बात करते हैं रिपब्लिकन वीवर की। यह छोटा सा पक्षी सूखी घास से एक बहुत बड़ा घोंसला बनाता है। लेकिन खास बात यह है कि यह घोंसला सिर्फ एक पक्षी का नहीं होता, सैकड़ों पक्षी मिलकर एक ही बड़ा घर बनाते हैं। इस बड़े घोंसले के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे कमरे होते हैं, जहां अलग अलग पक्षी परिवार रह सकते हैं। गर्म दिन में घास की मोटी परत अंदर का तापमान कम रखने में मदद करती है और रात में यही घोंसला गर्मी को अंदर बनाए रखता है। सबसे मजेदार बात यह है कि जब ये पक्षी मिलकर काम करते हैं, तो उनका घोंसला दूर से एक छोटी सी बिल्डिंग जैसा दिखाई देता है। यानी इतना छोटा पक्षी, लेकिन घर पूरा एक अपार्टमेंट जैसा। नंबर 9, फ्लेमिंगो। अब बात करते हैं खूबसूरत फ्लेमिंगो की। हम सभी फ्लेमिंगो को उसके गुलाबी रंग और लंबे पैरों के लिए जानते हैं, लेकिन इसका घोंसला भी कमाल का होता है। फ्लेमिंगो पानी के बीच कीचड़ से अपना घोंसला बनाता है। ये घोंसला एक छोटी सी मीनार जैसा दिखाई देता है। फ्लेमिंगो अपनी चोंच और पैरों से मिट्टी को दबाकर इसे मजबूत बनाता है। घोंसले को थोड़ा ऊंचा बनाने का फायदा यह होता है कि अंडे पानी से ऊपर रहते हैं। अगर पानी का स्तर बढ़ भी जाए, तो अंडों को कुछ हद तक सुरक्षा मिलती है। इतनी कठिन जगह पर रहने के बावजूद फ्लेमिंगो ने अपने लिए एक शानदार घर बनाने का तरीका खोज लिया है। नंबर 8, ओरिएंटल पाइड हॉर्नबिल। अब आता है एक ऐसा पक्षी जिसका घर बनाने का तरीका सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। ओरिएंटल पाइड हॉर्नबिल की मादा पेड़ के अंदर एक खोखली जगह में चली जाती है। इसके बाद वो खुद को अंदर से लगभग बंद कर लेती है। सिर्फ एक बहुत छोटा सा छेद खुला रहता है। अब सवाल है, मादा और उसके बच्चों को खाना कौन देगा? इसका जवाब है नर पक्षी। नर बाहर से खाना लाता है और उसी छोटे छेद से अंदर पहुंचाता है। वो बार बार उड़कर जाता है, खाना ढूंढता है और फिर परिवार के पास वापस आता है। यानी कई दिनों तक पूरे परिवार की जिम्मेदारी नर के ऊपर होती है। प्रकृति में परिवार की रक्षा करने का यह तरीका वाकई अद्भुत है। नंबर 7, क्लिफ स्वेलो। क्लिफ स्वेलो एक छोटा सा पक्षी है, लेकिन इसका घर बनाने का तरीका बहुत शानदार है। यह नदी या तालाब के किनारे से गीली मिट्टी उठाता है, फिर अपनी चोंच से मिट्टी की छोटी छोटी गोलियां बनाता है। एक एक करके इन गोलियों को चट्टान पर चिपकाता जाता है। धीरे धीरे एक छोटा सा घोंसला तैयार हो जाता है। और जब सैकड़ों पक्षी एक ही जगह पर अपने घोंसले बनाते हैं, तो पूरी चट्टान एक बड़े पक्षी शहर जैसी दिखाई देती है। मिट्टी से बना ये छोटा घर बारिश और हवा का सामना करने के लिए काफी मजबूत होता है। इतने छोटे पक्षी की इतनी बड़ी मेहनत देखकर सच में हैरानी होती है। नंबर 6, बाया वीवर। अब मिलिए पक्षियों की दुनिया के शानदार बुनकर से। बाया वीवर अपनी चोंच से घास को एक एक करके बुनता है। इसका घोंसला पेड़ की शाखा से नीचे की तरफ लटका हुआ दिखाई देता है। नर पक्षी इसे बनाने में कई दिन तक मेहनत करता है। वो घास को मोड़ता है, जोड़ता है और फिर उसे गांठों से मजबूत करता है। लेकिन सबसे मजेदार बात यह है कि मादा इस घोंसले को ध्यान से देखती है। अगर उसे घोंसला अच्छा नहीं लगा, तो नर को फिर से मेहनत करनी पड़ सकती है। यानी इस पक्षी की दुनिया में भी अच्छा घर बनाना बहुत जरूरी है। नंबर 5, ब्लू फ्रंटेड अमेज़न पैरेट। ब्लू फ्रंटेड अमेज़न पैरेट अपना घर पेड़ के अंदर बनाता है। ये अपनी मजबूत चोंच का इस्तेमाल करके पेड़ की लकड़ी को काटता और खोदता है। धीरे धीरे पेड़ के अंदर एक गहरा कमरा तैयार हो जाता है। बाहर से देखने पर आपको शायद पता भी नहीं चलेगा कि पेड़ के अंदर किसी पक्षी का घर है।
लेकिन अंदर उसके अंडों और बच्चों के लिए सुरक्षित जगह होती है। पेड़ की मोटी लकड़ी गर्मी और कई दुश्मनों से सुरक्षा देती है, यानी ये पक्षी अपना घर कहीं बाहर नहीं बनाता, बल्कि पेड़ को ही अपना मजबूत किला बना देता है। नंबर 4, वुडपेकर। अब बात करते हैं वुडपेकर की। इस पक्षी के पास घर बनाने के लिए कोई हथौड़ा या मशीन नहीं होती। इसका सबसे बड़ा औजार है इसकी मजबूत चोंच। ये पेड़ के तने पर लगातार चोट करता है, ठक ठक ठक, और इसी तरह धीरे धीरे लकड़ी के अंदर एक सुरंग बनाता है। वुडपेकर पेड़ को सिर्फ घर बनाने के लिए ही नहीं खोदता, ये लकड़ी के अंदर छिपे कीड़ों को भी ढूंढता है। ये पेड़ की आवाज सुनकर अंदाजा लगा सकता है कि अंदर क्या हो सकता है। इसके शरीर का सिर और गर्दन भी लगातार चोट सहने के लिए खास तरीके से बने होते हैं, यानी जो काम इंसान मशीन से करता है, वुडपेकर वही काम अपनी चोंच से करता है। नंबर 1, पेंडुलिन टिट। अब बात करते हैं एक बहुत छोटे लेकिन शानदार पक्षी की। पेंडुलिन टिट का घोंसला देखने में ऐसा लगता है जैसे पेड़ से एक छोटी सी कपड़े की थैली लटकी हो। यह पक्षी पौधों के रेशे, मुलायम सामग्री, छोटे पंख और मकड़ी के जाले का इस्तेमाल करता है। मकड़ी का जाला इन चीजों को आपस में जोड़ने में मदद करता है। धीरे धीरे यह एक नरम और मजबूत घोंसले में बदल जाता है। घोंसला पेड़ की शाखा से नीचे लटका रहता है। इसके अंदर जाने के लिए एक छोटा सा रास्ता होता है। इतने छोटे पक्षी ने इतना शानदार घर बनाया है। सच में कुदरत की इंजीनियरिंग का कोई मुकाबला नहीं। और अगर आपको इन पक्षियों के अनोखे घर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। ऐसी ही हैरान कर देने वाली जानकारियों के लिए चैनल को फॉलो या सब्सक्राइब करें, क्योंकि प्रकृति में ऐसी बहुत सी चीजें हैं जिन्हें देखकर आप कहेंगे, ये सच में कैसे संभव है। फिर मिलेंगे एक और शानदार वीडियो में।